अटक रहा है फैन, ऐसे रहेगा ना आपका फैन कभी भी जल सकता है। तो इसको हम क्या करें, इसको खोलेंगे और इसका जो साफ और बूस है उसको साफ करेंगे। और कैसे करेंगे आइए दोस्तों देखिए, इसको कैसे खोला जाता है उसका तरीका हम बताएंगे। ये अपना मैजिक बॉक्स है, पहले क्या करेंगे इसका ब्लेड को खोल लेंगे। खोल दिए, उसके बाद डिस्कनेक्ट कर देते हैं। साइड का आपका बोर्ड है, उसी साइड का ढक्कन नहीं खोल रहा है, दूसरा साइड मत खोलना है। आपका खोल दिया है, ये स्विच बोर्ड है, ये उसका पानी का तार है, ये कूलर मोटर का तार है, आपका स्विच बोर्ड है। तो क्या करेंगे स्विच बोर्ड को निकालेंगे, तो हम निकालिए। उसके बाद जो कूलर मोटर का तार है ये वाला, इसी स्विच को खाली ऑनली निकालेंगे। सब जो कनेक्शन सब तार है, मतलब पानी वाटर का, पंप का, फैन का, सब न्यूट्रल का ये कमान है, मैम जो आया है। एक एक करके टैब को खोलेंगे।
गया अपना मोटर का। उसके बाद क्या करेंगे, मोटर को खोलेंगे बाहर। ये आपका आ गया मोटर बाहर। देखिए कितना जाम है, तो इसको हम रिपेयर करेंगे दोस्तों। पहले मोटर का स्पेसिफिकेशन बारे में हम बता देते हैं। ये मोटर है, कौन सा कंपनी है? अपर्णा। ये मोटर है अपर्णा कंपनी का। ये एनर्जी एफिशिएंसी मोटर है। उसका आउटपुट है 22 वाट का है। सिंगल पे अपना जितना भी किलोमीटर से सिंगल पे है। ये कैपेसिटर स्टार और रन 1 फेज मोटर है। उसका आउटपुट है 22 वाट। उसका आरपीएम है 2800 आरपीएम है। छोटा मोटर नहीं समझना उसको, 2800 आरपीएम है ये। और उसका जो कनेक्शन होता है वो लो मीडियम हाई उसका दे दिया है पूरा सिग्नल। देखिए रेड लो, वाइट मीडियम, और जो ब्लैक है वो है हाई। और एक रेड और ब्लू कैपेसिटर के लिए दूसरा जगह से निकला है, वो कैपेसिटर पे आपका लगेगा। 230 वोल्ट का है ये। फिर से लगा के आपको दिखाएंगे। देखिए दोस्तों, कोई नया बंदा खोल रहे ना पहली बार, तो उसको क्या करना है, थोड़ा मार्किंग करना चाहिए। देखिए हम पहले क्या करेंगे, उसका जो टेप लगा हुआ था सॉरी मस्त ना घुसने के लिए, उस टेप को निकाल दिए। ये हो गया अपना मीटिंग, ये वाला बॉक्स। तो क्या करेंगे, थोड़ा सा मार्क कर देंगे। कोई नया बंदा खुलेगा तो उसका इधर उधर हो जाएगा। ये एक बार मार्किंग हो गया, इसी लाइन पे लगा हो तो उसका केबल भी सही बैठेगा, उसका होल भी सही रहेगा। इसीलिए मार्किंग करना जरूरी है दोस्तों। इस साइड मार्किंग हो गया, और उसके बाद इस साइड भी थोड़ा मार्क करके रख दीजिए। हो गया मार्किंग। उसके बाद क्या करें, इसका अपन खोलिए हल्का से।
थोड़ा थोड़ा कार को अंदर घुसाना चाहिए और उसका ढक्कन ऑटोमेटिक बाहर निकलेगा। देखिए उसका कॉइल है, ये वाइंडिंग से तार निकला हुआ है, उतार गया है। ये उसका रोटर है, ये क्या करना है उसका रोटर का वायर निकाल देते हैं। निकल गया। उसके बाद क्या करेंगे, उसका रोटर को निकालेंगे। उसका आगे वाला भी खोलना पड़ेगा। उसका आगे वाला जो है वो बहुत गंदा है, पूरा आटा लग रहा है। उसकी वजह से ये जो बूस है उसको हिसाब से जाम हो गया। इसकी वजह से आपका कूलर का मोटर नहीं घूम रहा। तो क्या करेंगे दोस्तों, अभी उसको हम साफ कर देंगे। दूसरा कपड़ा है, साफ करने से नहीं छूट रहा है खाली पेपर। तो चेक करना पड़ेगा उसका आपका साफ सही है कि नहीं। हम तो खोल दिए लेकिन साफ थोड़ा सा गया है, जैसे कि बूस और साफ का कनेक्शन जो लूज हो गया थोड़ा सा गया है, लेकिन ये फिर भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ज़्यादा आपका वो ये साफ खर्च हो गया वो चलेगा ही नहीं, आपको नया साफ चेंज करना पड़ेगा। और उसका साथ नया बूस भी चेंज करना पड़ेगा। ये वाला जो होता है, ये वाला अंदर बूस है, इसको भी चेंज करना पड़ेगा। लेकिन अभी वो चलेगा, अभी सही है, चलेगा। इसको क्या करेंगे, हम पूरा साफ कर देंगे और साफ करके फिर से डालेंगे। आराम से कपड़ा ही में साफ करना। बाली पेपर हो तो बाली पेपर में साफ करना चाहिए, लेकिन ज़्यादा बाली पेपर में जिसमें से क्या होता है गैप हो जाता है, इसलिए बाली पेपर में मत लिखना। जो फाइन वाला आपका एमरी पेपर होता है, फाइन वाला पूरा, उसी में थोड़ा कर सकते हैं आप। लेकिन एमरी पेपर नहीं चलेगा, कपड़ा से घिस दो उसको। ये तो हो गया आपका शार्प का। इसके बाद क्या करना है आपको, इसका जो बूस है बूस को भी साफ करना पड़ेगा। उसके बाद क्या करें, जैसे हम खोले थे उसका आगे और पीछे उसको लगाना है।
आपका साफ हो गया। इसके बाद क्या करना है, फिर से आपको फिट करना पड़ेगा, जिससे आप करिएगा। ठीक है, आप पहचान लगाए थे, हम भी पहचान लगाया था दोस्तों। देखिए ये वाला पहचान हो गया, कार का आकार बराबर। तो हो गया आगे वाला, तो क्या करना है, पीछे वाला को तो जो कार है सही सलामत ना तो आराम से खींचना है। थोड़ा टाइट मारेंगे। तो हम सेट कर दिए हैं, पूरा फ्री है। देखिए यहाँ हम इसको टेस्ट करते हैं, लगा दिया, सुई दे रहा हूँ। देखिए आराम से घूम रहा है दोस्तों, कुछ नहीं। देखिए पूरा आराम से हाथ से दे देगा, इससे बंद किया। ऑफ है, अब चालू करेंगे, कोई आवाज़ नहीं, पूरा स्मूथली घूम रहा है। बंद कर। ये हो गया, आपका मोटर तो रेडी हो गया है। अब उसको अभी फिटिंग करेंगे। देखिए हम आपको जैसे खोले थे वैसे ही फिटिंग करके दिखाएंगे। आइए दोस्तों फिट करके देखते हैं। एक करके नट लगाइए, गड़बड़ नहीं है दोस्तों। ना नजर आ हो।
सकते हैं।